जिसने किसी मस्जिद की तामीर में आधी ईंट से भी हिस्सा डाल दिया, अल्लाह उसको भी जन्नत में घर अता फरमाए। ये कितना बड़ा एहसास है, ये कितनी बड़ी इज्जत है जो तामीर मस्जिद करने वाले को नसीब होती है। आधी ईंट से इतना अजर लिखा गया है। और जो अल्लाह के घर की तामीर करता है, मस्जिद की आबादकारी के लिए कोशा होता है, फरमाया अगर तुम किसी शख्स को देखो कि वो मस्जिद की देखभाल कर रहा है तो उसके ईमान की गवाही दे दो कि ये शख्स मोमिन है। तो ये अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने मस्जिदों की तामीर, तज़ीन, आबादी का सिला रखा है।